गुजरात के कच्छ जिले में स्थित छारी डांड संरक्षण रिजर्व इन दिनों एक दुर्लभ पक्षी ग्रे हाइपोकोलियस के आने से दुनिया भर के पक्षी प्रेमियों के लिए खास आकर्षण बन गया है। हाल ही में इसे रामसर स्थल का दर्जा मिला है, जिसके बाद इसकी पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और मजबूत हुई है। ग्रे हाइपोकोलियस, जिसे स्थानीय लोग मस्कटी लुटेरो कहते हैं, पश्चिम एशिया से उड़कर कच्छ क्षेत्र के झाड़ीदार जंगलों में सर्दियों के मौसम में आता है। जानकारों का कहना है कि इस दुर्लभ पक्षी को देखने के लिए छारी डांड भारत की सबसे अच्छी जगह मानी जाती है। साल 2008 में छारी डांड को गुजरात का पहला संरक्षण रिजर्व घोषित किया गया था। आज यहाँ 283 से ज्यादा तरह के पक्षी पाए जाते हैं। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल के नेतृत्व में लगातार किए जा रहे संरक्षण प्रयासों से गीली जमीन की सुरक्षा हो रही है और साथ ही इको टूरिज्म को भी बढ़ावा मिल रहा है।